हेलो दोस्तों, वेलकम टू हमारी अकेडमी ऑफिशियल एंड माय नेम इज अभय। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे लेवल 2 और लेवल 5 एनटीपीसी का एग्जाम लेवल 2 और लेवल 5 के लिए टाइपिंग टेस्ट के बाद फाइनली कट ऑफ किया जाने वाला है। मतलब पूरी तरीके से कट ऑफ किया जाएगा, जिससे आपको आगे आरआरबी एनटीपीसी के आगे आने वाली प्रोसेस के लिए आपको बुलाया जाएगा, मतलब मेडिकल एग्जाम के लिए आपको बुलाया जाएगा। तो बहुत सारे कैंडिडेट जिन्होंने लेवल 2 और लेवल 5 का एग्जाम दिया है, ठीक है, बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहे होंगे कि उनका ऑफिशियली कट ऑफ किया जाएगा और पूरी तरीके से रिजल्ट। इसमें बहुत सारे टाइपिंग पोस्ट थे, ठीक है, और उन्हीं टाइपिंग टेस्ट का एग्जाम भी हुआ है आपका 12 अगस्त से, जो पूरी तरीके से स्टार्ट था और एग्जाम लगभग पूरा फाइनल हो गया है। अब इसमें कट ऑफ क्या जाएगा ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के जो मार्क्स आए थे वो कट ऑफ से 1 नंबर ज़्यादा थे, 2 नंबर ज़्यादा थे, किसी किसी का 3, किसी का 4, किसी का 5, किसी का 10, किसी का 15। बहुत सारे कैंडिडेट ये कह रहे थे कि मेरा 2 नंबर ज़्यादा है फाइनली कट ऑफ से, क्या मेरा होगा, मुझे टाइपिंग के लिए जाना चाहिए? क्या मेरा 1 नंबर ज़्यादा है, मुझे जाना चाहिए? क्या मेरा 5 नंबर ज़्यादा है, मेरा सिलेक्शन पूरा कंफर्म है, हो जाएगा? किसी का 15-15 नंबर ज़्यादा है, हाँ मेरा सिलेक्शन पूरी तरीके से हो ही जाएगा आफ्टर टाइपिंग के बाद। तो बहुत सारे क्वेश्चन थे, बहुत सारे क्वेरी थे सभी बच्चों के। तो देखिए, सिंपल सी बात है कि इसका जो कट ऑफ बनेगा वो आपका बहुत सारे फैक्टर देखकर बनेगा, बहुत सारे फैक्टर पे डिपेंड करता है। फैक्टर ये डिपेंड करता है कि आपका कट ऑफ, तो सबसे पहले ये देखा जाएगा कि उस जोन से कितने लेवल 2 और लेवल 5 में कितनी सीटें हैं सभी कैटेगरी के लिए, ये पूरा देखा जाएगा। और दूसरा ये देखा जाएगा कि लेवल 2 और लेवल 5 के लिए कितने बच्चे क्वालिफाई किए थे, कितने बच्चे मतलब टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाए गए थे, कितने कैंडिडेट टाइपिंग टेस्ट के लिए पूरी तरीके से बुलाए गए थे, कितनी संख्या है। ये दोनों आंकड़े आरआरबी पहले देखेगा, ठीक है। फिर उसके बाद थर्ड ये देखेगा कि कितने कैंडिडेट टाइपिंग टेस्ट पास हो रहे हैं, कितने कैंडिडेट टाइपिंग टेस्ट पास नहीं हो रहे हैं। ये थर्ड वाला बेहद इंपॉर्टेंट है। देखिए, अभी जो डाटा निकल कर सामने आया है कि टाइपिंग टेस्ट बहुत सारे बच्चों का मैंने रिव्यू देखा, रिव्यू में कई कैंडिडेट ये बता रहे थे कि जो टाइपिंग अगर वो देने गए अंदर, तो सबसे पहली बात, जैसे टाइपिंग स्टार्ट हुआ उनके हाथ कांपने लगे थे काफ़ी, ठीक है, कांपने लगे, हेजिटेशन होने लगा था, तो उससे टाइपिंग पे काफ़ी बुरा असर पड़ा। दूसरा, बैक स्पेस काम नहीं कर रहा था, बैक स्पेस के बारे में पूरी तरीके से काम ही नहीं कर रहा था, कई बच्चों को तो वो भी नहीं पता था। तीसरा, दूसरा हो गया। थर्ड ये हो गया कि बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे थे जो रेलवे ग्रुप डी का एग्जाम भी डाले थे, वो भी उस तैयारी पर लगे हुए थे और टाइपिंग टेस्ट थोड़ा थोड़ा कर रहे थे। तो मतलब पूरी तरीके से कई बच्चे ऐसे थे जो वेल प्रिपेयर नहीं थे। उनका रिव्यू मैंने देखा बहुत सारे सोशल मीडिया से कि बहुत सारे कैंडिडेट यही बता रहे थे। और फोर्थ ये था कि लोगों ने, कई कैंडिडेट ने नोटिफिकेशन पढ़ा ही नहीं आरआरबी का, कि उनका जो मैटर आता है टाइपिंग टेस्ट में, ऐसे टाइपिंग चलता चला जाता है, आप टाइपिंग करते जाते हो कि स्ट्रोक वहाँ काउंट होता रहता है, लेकिन जो लास्ट में एंड होता है तो उन्हें नहीं मालूम था अब कहाँ से स्टार्ट करना है, क्योंकि अभी तो टाइम चल रहा है, अब कहाँ से स्टार्ट करना है। तो वो समझ लीजिए एग्जामिनेशन हॉल में जो लोग बैठे रहते हैं उनसे पूछते हैं, उनको कोई नॉलेज नहीं रहती है, वो कहीं से भी बता देते हैं। तो वहाँ पर भी बहुत सारा मिस्टेक हुआ है। कहने का ओवरऑल यह है कि अब की बार जो डेटा निकल कर आ रहा है 40 से 50 के बीच में, 40% से 50% के बीच में बच्चे टाइपिंग टेस्ट पूरा नहीं कर पाए और वो फेल साबित हुए हैं, ठीक है। 40 से 50% बच्चे टाइपिंग टेस्ट नहीं निकाल पाए। अब इससे फायदा क्या होगा? इससे उन बच्चों को फायदा होगा जिनका जो कट ऑफ से 1 नंबर ज़्यादा है, ठीक है। सीबीटी 2 के समय जो कट ऑफ जारी किया गया था, फाइनली कट ऑफ, उनसे 1 नंबर ज़्यादा है, 0.5 ज़्यादा है, 2 नंबर ज़्यादा है, 3 नंबर ज़्यादा है, 4 नंबर ज़्यादा है, उनके लिए बहुत फायदेमंद होगा। क्योंकि अभी वो क्वेश्चन कर रहे थे मुझे जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। हाँ, जाना चाहिए, और देखिए उसका फायदा उन्हें अब मिलेगा। काफ़ी बच्चे टाइपिंग में पिछड़ चुके हैं, ठीक है, और ऑफिशियली तौर पर कट ऑफ काफ़ी कम ही जाएगा। अगर मैं बात करूँ कट ऑफ, तो कट ऑफ आपका सीबीटी 2 के कट ऑफ से मुश्किल से ज़्यादा या तो 1 नंबर या तो ज़्यादा से ज़्यादा 3 नंबर बढ़ने का चांस है, उससे ज़्यादा नहीं बढ़ेगा, उससे ज़्यादा एक भी नंबर नहीं बढ़ेगा। क्योंकि रेशियो देखा जाता है, क्योंकि यहाँ जो मेडिकल के लिए बुलाएंगे, क्योंकि मेडिकल में भी कई बच्चे छटेंगे, मेडिकल में भी बहुत सारे बच्चे छटेंगे, क्योंकि उन्हें पूरी वैकेंसी फिल करनी है। मेडिकल में भी छटेंगे, मेडिकल में छटने के बाद तब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जाएंगे, वहाँ पर भी कई बच्चे छटेंगे। तो उन्हें अभी ये नहीं है कि जितनी सीटें हैं उतने ही बच्चे चाहिए, अभी उससे एक्स्ट्रा ही चाहिए, ठीक है। तो इस हिसाब से कट ऑफ जो 1 नंबर 2 नंबर ज़्यादा बढ़ेगा, या ज़्यादा हो गया तो 3 नंबर बढ़ेगा, उससे ज़्यादा नहीं बढ़ने वाला है। तो जितने लोगों के 1 नंबर 2 नंबर 3 नंबर ज़्यादा है, वो अभी समझ लीजिए फाइट में है, कंप्लीट तौर पे फाइट में है, ठीक है। उनका अभी चांस 100% बन सकता है, क्योंकि टाइपिंग टेस्ट काफ़ी अब की बार हार्ड हुआ है, बहुत सारे बच्चे क्वालिफाई नहीं कर पाए टाइपिंग टेस्ट को, ठीक है। और इसका प्रूफ मैं बता दूं कितने मार्क्स बढ़ेंगे, कितने मार्क्स नहीं बढ़ेंगे। देखिए, पिछली बार जब एग्जाम हुआ था 2016 में, ठीक है, तो मैंने लिया है भोपाल जोन का। ऐसे मैं सभी जोन का मैं नहीं आपको दिखा पाऊंगा, क्योंकि सभी जोन का अगर आपको देखना है तो आप गूगल पे जा सकते हैं, ठीक है। मैं भी आपको आरआरबी भोपाल जोन से मैं पूरा क्लैरिफाई कर देता हूँ कि सीबीटी 2 में कितना कट ऑफ था, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद कितना कट ऑफ गया था। इससे आपको थोड़ा बहुत अनुमान लग जाएगा। देखिए, आरआरबी भोपाल का मैंने लिया है एनटीपीसी एग्जाम का, और मैंने एक ही वैकेंसी यहाँ पे लिया है, एक ही सीट मैंने लिया है, पोस्ट एक ही पोस्ट लिया है, सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, मैंने एक ही पोस्ट लिया है। इतना काफी आप क्लियर लगभग समझ ही जाओगे, ठीक है। देखिए, ये टाइपिंग पोस्ट थी, सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट। यहाँ का जो यूआर मतलब जनरल का जो कट ऑफ गया था मेंस के लिए, मेंस मतलब सीबीटी 2 का जो कट ऑफ, सीबीटी 2, ठीक है, सीबीटी 2 का जो कट ऑफ गया था वो कितना गया था
84.90, ये किसका गया था, ये यूआर मतलब जनरल वालों का गया था, सीबीटी 2 का कट ऑफ इतना मार्क्स आया था, ठीक है। फिर सीबीटी ओबीसी का कितना गया था, 82.90 गया, 82.09 गया था। और एससी का कितना गया था, 74.105 गया था। और एसटी का कितना गया था, 67.25 गया था। तो ये जनरल ओबीसी एससी एसटी के कट ऑफ गए थे, 84 समथिंग, 82 समथिंग, 74 समथिंग, 67 समथिंग। ये यूआर मतलब जनरल ओबीसी एससी एसटी के कट ऑफ गए थे। इतने मार्क्स लाने के बाद सभी बच्चों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए भेजा गया। किसमें, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, वो सॉरी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं, इसमें आपका टाइपिंग टेस्ट के लिए, ठीक है। टाइपिंग टेस्ट के लिए पूरी तरीके से इन्हें भेजा गया, ठीक है। टाइपिंग टेस्ट के लिए इन्हें भेजा गया। इतने मार्क्स जितने भी कैंडिडेट लेकर आए वो टाइपिंग टेस्ट में गए, टाइपिंग उन्होंने दिया। अब देखिए टाइपिंग टेस्ट के बाद बहुत सारे रिजल्ट निकल कर आते हैं। जैसा मैंने कहा बहुत सारे कैंडिडेट क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं, उससे एग्जाम पे काफ़ी इफेक्ट पहुंचता है। जिनके मार्क्स कम रहते हैं उनके भी चांसेस बढ़ जाते हैं। सभी बच्चे क्यों जाते हैं, उन्हें मालूम रहता है कि अरे 2000 पोस्ट है और 12000 बच्चे जा रहे हैं, ठीक है। तो उन्हें मालूम है कि अगर 2000 बच्चे जिनका ज़्यादा मार्क्स है वो ले आएंगे, वो खुद ही पहली बार सीट रिजर्व कर लेंगे, खुद ही पहली बार सेलेक्टेड हो जाएंगे, तो मेरा जाना कोई पॉसिबल नहीं है। जिन बच्चों के मार्क्स 1 या 2 रहते हैं, लेकिन वो जाते क्यों हैं, इसलिए जाते हैं कि बहुत सारे बच्चे टाइपिंग में पीछे होंगे, बहुत सारे बच्चे टाइपिंग नहीं क्वालिफाई कर पाएंगे, ठीक है, क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे, इसलिए वो जाते हैं। और देखिए वही फंडा पूरा निकल कर आ रहा है, ठीक है। अब देखिए इतने मार्क्स लाने के बाद आप टाइपिंग टेस्ट के लिए 2016 में बच्चे क्वालिफाई हुए, और फिर उसके बाद जब टाइपिंग हुआ तो टाइपिंग के बाद जो रिजल्ट सामने आता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, ठीक है, कि अब कितना मार्क्स आएगा, कट ऑफ जारी होगा टाइपिंग टेस्ट के बाद, सभी बच्चों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आरआरबी भोपाल जो से ये इतने कट ऑफ बने थे। अब कितने मैक्सिमम थे कट ऑफ से, चलिए अभी देख लेते हैं। देखिए 84.90 ये टाइपिंग टेस्ट के लिए कट ऑफ था, मतलब सीबीटी 2 का जो मार्क्स आया था उसके आधार पर जितने बच्चे टाइपिंग देने गए थे, ठीक है। तो ये टाइपिंग के लिए था और ये आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, ठीक है। तो जनरल का जो था वो 84.90 था, ठीक है। और कितने मार्क्स बढ़े थे, ये देखिए 84 है और इधर 88.52, तो सीधा सीधा कितने मार्क्स बढ़े थे, 88.52, 84.90, ठीक है। 2 15 में 9 गया 6 और 7 में 4 गया 3, तो देखिए 3.62 मतलब 3.62 नंबर आपका फाइनल कट ऑफ से, जो फाइनल कट ऑफ से ज्यादा है, ठीक है। फाइनल कट ऑफ से सीबीटी 2 के जो कट ऑफ थे फाइनल मार्क्स पे, उससे कितना ज्यादा है, 3.62 नंबर ज्यादा है। जैसा मैंने कहा ज्यादा ज्यादा या तो 1 नंबर बढ़ेगा या तो 3 नंबर बढ़ेगा, उससे ज्यादा नहीं बढ़ेगा। और ये जोन वाइज भी काफी डिपेंड करता है, जिस जोन में ज्यादा सीट है, कैंडिडेट की संख्या कम है, तो वहां पे 1 के नंबर बढ़ेगा, ज्यादा नहीं बस 1 नंबर। और जहां पे ज्यादा फाइट है, ज्यादा कम सीट है, लेकिन बच्चे वहां से ज्यादा अप्लाई किए हैं, उन्हें वो जोन काफी पसंद है, वहां जॉब करना ज्यादा पसंद है, तो जाहिर सी बात है बच्चों की संख्या ज्यादा है और सीट वहां पे कम है, तो वहां ज्यादा ज्यादा 2 से 3 नंबर या ज्यादा 2 से 3 उतना ही बढ़ेगा, उससे ज्यादा नहीं बढ़ने वाला है, ठीक है। अब कम कहाँ बढ़ेगा, जैसा मैंने आपको कहा जहाँ पे कम ज्यादा सीट है और बच्चे वहाँ अच्छा नहीं लगेगा, नहीं वहाँ पे वो जॉब नहीं करना है, मतलब सीधी सी बात है, जहाँ पे कम सीट है और कम बच्चों ने अप्लाई किया है तो वहाँ पे आपका कट ऑफ में 1 नंबर मात्र बढ़ेगा, ज्यादा 1 या 1.5 नंबर, उससे ज्यादा नहीं बढ़ेगा, ठीक है, आफ्टर टाइपिंग के बाद। अब ये देखिए ओबीसी की अगर हम बात करें तो ओबीसी का 82 नंबर 82.09 है, ठीक है। और देखिए ओबीसी का कितना गया है, 83.06 गया है, 83 कितना नंबर बढ़ा हुआ है, देखिए ये 83.06, 82.09, तो ये आया आपका 16 में 9 गया 7 और ये आपका आ गया 9 और ये आपका ये कैंसिल हो गया। तो मात्र कितने नंबर बढ़ रहा है, देखिए 82.09 और 83.06, मतलब 1 नंबर से भी कम बढ़ रहा है ओबीसी वालों का, ठीक है। मतलब ये देखिए ये टाइपिंग टेस्ट के लिए था सीबीटी 2 के आधार पर, ठीक है, कितने बच्चे टाइपिंग के लिए जाएंगे, और ये टाइपिंग के बाद जो रिजल्ट आता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए ये है, ठीक है, ये पूरा डेटा है। अब देखिए ओबीसी वालों का यहाँ 82.09 था और आफ्टर टाइपिंग के बाद जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए 83.06, और बढ़ा कितना है, मात्र 0.97% नंबर बढ़ा हुआ है, 0.97 अंक सिर्फ बढ़ा हुआ है, मार्क्स बढ़े हुए हैं। सोच लीजिए कितना मतलब कितने कम नंबर बढ़ रहे हैं। तो इन सभी कैंडिडेट के लिए एक अच्छी खबर है जिनके 1 नंबर या 2 नंबर 3 नंबर उनके कट ऑफ से ज्यादा है, ठीक है, उनके लिए अभी पूरी तरीके से संभावनाएं जिंदा है और वो समझ लीजिए पॉजिटिव थिंकिंग में है उनका। अगर उन्हें टाइपिंग बढ़िया से दिया है, एकदम जबरदस्त टाइपिंग दिया है, तो अभी वो फाइट में है, ठीक है। अब चलते देखते हैं एससी का कितना बढ़ा है। तो एससी का देखिए 74.105 ये टाइपिंग टेस्ट के लिए था और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए 80.555, तो 80.555 और इधर कितना है 74.105, ठीक है, तो ये 5-4 मार्च। तो देखिए कितने मार्क्स बढ़कर आ रहा है, मार्क्स इनके बढ़ के आ रहे हैं 5.450। देखिए मैंने आरआरबी भोपाल का इसलिए मैंने लिया क्योंकि इसमें बहुत सारे आपके फैक्ट दिखाई दे रहे हैं, बहुत सारी बातें यहाँ पे खुल के दिखाई दे रही हैं। यहाँ देखिए जनरल का मात्र 3 बढ़ा हुआ है, ओबीसी का 0.97, लेकिन एससी का कितना बढ़ा हुआ है आफ्टर टाइपिंग के बाद 5.450। और ये इसलिए बढ़ा है, ये भी रीजन मैं बता देता हूँ क्योंकि इसका मैंने डेटा कलेक्ट किया है। एससी का सीट यहाँ पे बहुत ज्यादा था और बच्चे, एससी का सीट यहाँ पे बहुत ही कम था और बच्चे ज्यादा अप्लाई किए हुए थे, ठीक है, इसलिए इनके कट ऑफ पे भी इफेक्ट पड़ेगा। जैसा मैंने अभी
आपको कहा था कुछ देर पहले कि अगर सीटें कम है, बच्चे ज़्यादा हैं, तो कट ऑफ काफ़ी हाई जाएगा। मतलब CBT 2 के कट ऑफ से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कट ऑफ ज़्यादा बढ़ेंगे, मतलब मार्क्स ज़्यादा बढ़ेंगे। तो वही हाल देखा गया। देखिए यहाँ 74.105 था टाइपिंग टेस्ट के लिए, और यहाँ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, ठीक है, ये कितने हैं 80.555, मतलब 5.450 है, ठीक है। तो काफ़ी देखिए आपका बहुत सारा इसमें चेंजिंग दिखाई दे रहा है, ठीक है, बहुत सारे चेंजिंग इसमें आपको दिखाई दे रहा है। इनका 5.450 बढ़ा हुआ है, ठीक है। अब इधर देखिए ST का कितना है 67.25 है, ठीक है, और इनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए 68.77 है। तो देखते हैं कितना इनका है 68.77, 67.25, तो 1.52 नंबर यानी इंक्रीज हुआ है। मतलब फाइनल कट ऑफ जो आपका बना हुआ है वो 1.50 ही बढ़ा हुआ है, ठीक है। आफ्टर टाइपिंग के बाद, आफ्टर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद फाइनल कट ऑफ 1.52 नंबर ही आपका बढ़ा हुआ है, उससे ज़्यादा आपका नंबर नहीं बढ़ेगा, ठीक है। तो जितनी बातें मैं कह रहा हूँ एकदम 100% ट्रू है, ठीक है। आप अगर 1 नंबर 2 नंबर 3 नंबर ज़्यादा है तो अभी आप चांसेज आपके हैं, क्योंकि टाइपिंग में जैसा मैंने पहले कहा 40 से 50% बच्चे टाइपिंग में डिस्क्वालीफाई हो गए हैं, और बहुत सारा डेटा निकल कर आ रहा है। अब RRB जब रिजल्ट जारी करेगा सब बातें खुलकर सामने हो जाएंगे, ठीक है। तो जैसा मैंने RRB भोपाल का मैंने लिखा है, अगर आपको अगला अलग अलग सभी जोन का देखना है तो आप गूगल पे जाके आप देख सकते हैं, ठीक है। और ये जितने भी डाउट सभी बच्चों के थे कि क्या सर, बहुत सारे बच्चे कमेंट करके पूछते थे सर क्या टाइपिंग के बाद मार्क्स बढ़ते हैं, क्या वही रहता है, उसी पे ही सिलेक्शन होता है, क्या कितने मार्क्स बढ़ते हैं, पहली बात बढ़ते हैं कि नहीं बढ़ते हैं, बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे। दूसरा ये कितने नंबर बढ़ते हैं, क्या 10 नंबर बढ़ते हैं, 5 नंबर बढ़ते हैं। आज उन सभी के डाउट लगभग क्लियर हो गए हैं, कितने कितने मार्क्स बढ़ते हैं और किस बेस पे और क्यों बढ़ते हैं, ठीक है। आज के इस वीडियो से आपको काफी जानकारी मिली होगी, ठीक है। जितने भी कैंडिडेट लेवल 2 लेवल 5 की तैयारी कर रहे हैं उनके डाउट लगभग पूरी तरीके से क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। तो अभी आप पूरी तरीके से रिजल्ट का इंतजार कीजिए, और रिजल्ट जहां तक मैं बात करूं तो रिजल्ट आपका ये अगस्त चल रहा है, सितंबर के लगभग फर्स्ट वीक या तो सेकंड वीक तक आपका पूरी तरीके से रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। ये ऑफिशियल डेटा से काफी सूत्रों से मिला है खबर कि या तो सितंबर के फर्स्ट या सितंबर के सेकंड वीक तक पूरी तरीके से आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि RRB अभी ग्रुप डी का एग्जाम ले रहा है। सभी के एग्जाम जैसे ही क्लियर होते हैं फिर उसके बाद पहले साइको का रिजल्ट निकालेगा, ठीक है, लेवल 6 का, लेवल 4 का, फिर उसके बाद जाके इसका रिजल्ट निकालेगा, ठीक है, टाइपिंग का। तो पूरी तरीके से जहां RRB ग्रुप डी का पूरा एग्जाम कंप्लीट होता है वहां टाइपिंग जैसे पूरा कंप्लीट होगा, आपका सितंबर के फर्स्ट या सेकंड वीक तक आपका पूरी तरीके से रिजल्ट अनाउंस कर दिया जाएगा, ठीक है। तो जितने भी कैंडिडेट इस वीडियो को देख रहे हैं जल्दी से इस चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, और रेलवे की हर एक अपडेट के लिए इस चैनल पे बने रहे। जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक करना मत भूलिए, ठीक है। जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज कमेंट सेक्शन में आके कमेंट जरूर करें, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।